हेलो, मैं आज आपको एक ऐसी वीडियो बताऊंगा जिसे आप गेम जो है बहुत अच्छी तरीके खेल सकते हैं। गेम का नाम है सबवे सफ़र। ये प्ले स्टोर पे भी है, कोई पेड गेम नहीं है, ये देख सकते हैं। तो अगर आपने पहले से डाउनलोड किया है तो आप इसे अनइंस्टॉल कर दें। अनइंस्टॉल कर दिया तो आपको मैं वो गेम देने लगा हूँ जिसमें आप अनलिमिटेड कॉइन्स कीज़ वगैरह आप यूज़ कर सकते हैं और एक भी कम नहीं होएगी। बस 67 MB में आपको यूसी ब्राउज़र खोलना है। कोई भी ब्राउज़र खोल सकते हैं। उधर आपको सर्च करना है मोड ऑफ सबवे सफ़र करके मोड ऑफ सबवे सफ़र आपको पहले ही आ जाएगा। ठीक है, तो आपने इसे क्लिक कर लेना है। आपको नीचे जाना है, ये डाउनलोड मोड 67 MB का इसे करना है आपने। ये टाइम लेगा थोड़ा सा, ये सेकंड चल रहे हैं। ये हो गया, तो ये 67 MB का स्टार्टेड हो जाएगा। तो ये डाउनलोड का आ गया, पर मैं नहीं करूँगा, मेरा हुआ है। तो आपने बैक जाना है, जहाँ पर आपका गेम पड़ा आपको उधर जाना है। यूसी डाउनलोड्स और इसकी ऐप में ये आपको इंस्टॉल कर लेना है। सेटिंग, अननोन सोर्सेज, ये इंस्टॉल, ये हमारा हो गया। आपको यहाँ डन कर देना है। और आपको पहली ये बात बता दूँ, जब आप ये गेम डाउनलोड करेंगे आपका मोबाइल हैंग हो सकता है पहली दफ़ा। ये देख सकते हैं मेरी ब्लैक स्क्रीन हो गई है, पर फिक्र मत कीजिएगा आप ठीक है। ये लोडिंग हो रही है। पहली दफ़ा ही ऐसा होएगा, शायद बाद में नहीं होएगा। पहली दफ़ा आपको इस तरह मुश्किलें करनी पड़ेंगी थोड़ी, फिर बाद में आपको कुछ नहीं होगा। आप अपना मज़े से गेम खेलना, जो आपको करना होगा आप करेगा। ये लोडिंग जब तक पूरी नहीं तो मैं वीडियो पॉज कर। ये आ गया तो आपको ओके कर देना है। तो टैप टू प्ले आपको करना है। तो जल्दी आपको खेलना है, पहले खेलना है आपको जल्दी। आपको मैं एक काम बता दूँ, फ्रेश मोड जैसे भी कहते हैं वैसे करते जाएं। डबल टैप टू हावर बोर्ड, अभी हावर बोर्ड आएगा, यही होएगा फिर ये। तो अब आपको करना क्या आगे, आपको कॉइन्स पकड़ने हैं कुछ। पकड़ने के बाद आपको मर जाना, ठीक है। ये मर जाते हम, ये मर गए हम, ठीक है। गेम ओवर हो गया। गेम ओवर होने के बाद ये आपको क्या न्यू हाई स्कोर, तो टैप टू कंटिन्यू क्रॉस वगैरह। अब आप वो देखिए ऊपर क्या रहा है, अनलिमिटेड कॉइन्स एंड कीज़। ये फेक नहीं है कोई वीडियो, ओके। अब ये कह रहे हैं कोई भी सिलेक्ट कर ली, हम क्रॉस कर लेते हैं। अब आपको दिखाते हैं, शॉप में जाएं, शॉप में देख सकते हैं आप। मैं जाता हूँ आपको कहा पहली दफ़ा आपको हैंग कर सकता है, और ये आपको वाईफाई ऑफ कर देना है। तो अब आप ये देखिए, आप कोई भी सिलेक्ट कर सकते हैं, कोई आपसे पैसे नहीं मांगेगा। बोर्ड में जाते हैं, आवर बोर्ड में ये हैंग कर सकते हैं, आपको पहले मैं कहा है। ये देखिए,
अब आपको मैं दिखाता हूँ एक ये ला लेके सेलेक्ट करने के बाद मेन्यू में जाता हूँ, स्टार्ट करते हैं और ये हमने हावर बोर्ड लिया और स्पीड देखे कितनी ज़्यादा। तो अब कोई फेक वीडियो नहीं है, जेन्युइन गेम्स वीडियोस, हैकिंग वीडियोस, मॉड गेम्स वगैरह। अब आपको एक और बताता हूँ, आपका कोई कॉइन वगैरह कम नहीं होना। अब आपको इधर शॉप में लेके जाते हैं, इधर आपको हावर बोर्ड के जितने खरीदे वो टाइम शुरू हो गया। ऊपर आप देखें एक भी कॉइन कम नहीं हो रहा है, और यहाँ पे हम खरीदी जा रहे हैं, कोई नहीं होएगा हमें। ओके ठीक है, तो अब आपको मैं दिखाता हूँ ये बॉक्स भी हम जितने मर्जी, ये भी जितने मर्जी खरीदे, कोई रोक टोक नहीं किसी भी चीज़ की, अनलिमिटेड चीज़ है आपके पास, कोई फेक वीडियो नहीं, आपको पहले बता रहा हूँ। और ये देख सकते हैं आप जितने मर्जी खरीदो, कोई कुछ नहीं हो। आप इससे आप ये वो भी कर सकते हैं कि फेसबुक पे अगर आप करते हैं तो आप इससे के ज़रिए आप उस पर भी आ सकते हैं, क्या कहते हैं उसे, फेसबुक पे, तो स्कोर में सबसे 1 पे भी आ सकते हैं आप ये चीज़ें इस्तेमाल करके। तो देखिए कोई नहीं, कुछ नहीं हुआ, बस हम खरीदते जा रहे हैं। अब कोई फेक वीडियो नहीं है, ठीक है। ये देखिए अब मैं हावर बोर्ड पकड़ता हूँ, वो देखिए नीचे कितने, ये 60 और ये 48। ये देखिए जाने देते हैं, ये जाए जा रहा, ये मरते हैं हम। ये मरने के बाद यानी हमारे स्कोर का कह रहा है, ठीक है। करने के बाद हम दोबारा से आते हैं, ये जाने देगा। आप वही वाला स्केटबोर्ड करना, इससे आप ज़्यादा दूर तक जा सकते हैं। ये देखिए अब आज की वीडियो बस इतने तक ही। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब कीजिएगा।